हेलो फ्रेंड्स, आज आपको हम दिखाते हैं लाइव की कैसे टेस्टिंग होगा वहाँ पे। जब असम राइफल्स में जाइएगा टेस्ट देने के लिए टाइपिंग टेस्ट, तो कैसे वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होता है, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज होता है, एग्जैक्टली कौन सा होता है ये तो नहीं है, लेकिन किस प्रकार का होता है आपको हम दिखाते हैं। तो सबसे पहले स्क्रीन पे चलते हैं और आपको हम शुरू से दिखाते हैं। देखिए, एक टाइपिंग मास्टर का सॉफ्टवेयर आता है जिससे कि आप लर्निंग कर सकते हैं बिल्कुल जीरो से लेकर। तो यहाँ पे आप रजिस्टर करिएगा, उसके बाद इसको इंटर कर दीजिए। यहाँ पे बहुत सारा है प्रोग्राम, तो यहाँ से आप लोग लर्न कर सकते हैं शुरू से। ये स्पीड बिल्डिंग है, ये क्या है, ये जो आप जो इधर देख रहे हैं ये सब चीज़ इसके लिए स्पेशल कोर्स मार्क जो आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये स्पेशल कोर्स मार्क, लेकिन हमको ये नहीं चाहिए, हमें अभी टाइपिंग टेस्ट देना है। तो हम टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक कर दिए हैं। उसके बाद देखिए, यहाँ बहुत सारा पैराग्राफ है, बहुत सारा, कोई भी एक पैराग्राफ हम चूज कर लेते हैं। जैसे हम ये चूज किए द टेल ऑफ पीटर रेबिट, और ड्यूरेशन असम राइफल्स में 10 मिनट का ड्यूरेशन है, इसमें 10 मिनट सेलेक्ट कर देते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और है, आप जैसे आपका टाइपिंग ख़त्म होगा आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ आपको दिखा देगा नेम, टाइपिंग ये सो है, कब डेट का है, कितना टाइम किया, कितना ग्रोस आपका वर्ड है, एक्यूरेसी क्या है, नेट स्पीड क्या है, कितना स्टॉक आपने टाइप किया, आपने गलत कितना किया, नेट स्टॉक क्या आया, और उसके बाद पूरा क्या आपने गलत कहाँ किया पूरा दिखा देता है। इससे अभी ज़रूरत नहीं है, अभी हमें टाइप करना है। तो आप देखते रहिए कैसे करना है। देखिए, ये हो गया। जैसे हम कोई भी बटन दबाएंगे हमारा टाइपिंग शुरू हो जाएगा। देख लीजिए। थोड़ा गलतियाँ हो रही है क्योंकि जो कैमरा रखा है ना, इसके वजह से टाइपिंग करने में थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है। बट नो डाउट कि एक्यूरेसी 95 प्लस ही आना चाहिए, क्योंकि मेरा इन जनरल एक्यूरेसी 95 प्लस ही आता है। देखिए, शुरू में अगर गलती होता है तो घबराना नहीं है, क्योंकि आपको बीच में मैनेज करने का टाइम मिल सकता है। अगर आप घबरा जाइएगा तो मुश्किल है कि आप मैनेज कर पाइएगा। और माइंड में ये कभी मत रखिए कि यार मेरा तो अभी से ही गलती हो गया, अब क्या करें। और मैं आपको लास्ट में ये भी बताऊंगा कि कितना स्टॉक्स और बैक स्पेस कैसे काम करता है, ये सब आपको मैं बताऊंगा। पहले हम कुछ टाइपिंग कर लेते हैं।